بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين أما بعد صدق الله تعالى حيث يقول وهو أصدق الصادقين وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة صلوات بر محمد وآل محمد ارشاد حضرت احدیت ہوتا ہے جل و علا کہ اے صاحبان ایمان قو انفسکم بچاؤ اپنے کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی اس آگ سے جس کا ایندھن انسان ہے اور پتھر ہے یہ بات شروع سے کہی جا رہی ہے کہ اسلام کا نظریہ یہ ہے دین کا نظریہ یہ ہے کہ ہم سب کو برداشت کر لیں گے سیلفش انسان کو خود غرض انسان کو برداشت نہیں کریں گے اکیلے مومن ہونا کافی نہیں ہے اکیلے اللہ والا ہونا کافی نہیں ہے اکیلے دیدار ہونا کافی نہیں ہے جب تک اپنے ساتھ اپنے والوں کی بھی نجات کی فکر نہ کی جائے ہر انسان کی اس کی اپنی اوقات ہے ہم اپنے بیوی بچوں تک محدود ہیں پیش نماز بنا دیے گئے ہمارا دائرہ بڑھ گیا امام جمعہ ہو گئے ہمارا دائرہ بڑھ گیا ہم نبی ہو گئے تو جتنے حلقے میں اللہ نے ہم کو مبعوث کیا سب کا دین بچانا ہماری ذمہ داری ہے رحمت للعالمین ہو گئے تو اب رحمت للعالمین پوری کائنات کے لیے ہے تو چاہے جو مصیبت برداشت کرنی پڑے برداشت کیجئے مگر ان تک دین پہنچا کے جائیے جنت کا راستہ دکھلا کے جائیے رحمت للعالمین اس دنیا سے چلے گئے تو جو بھی ان کا واقعی جانشین ہے اور اسی سے جانشینی بھی طے ہو جائے گی کہ کس کو اپنی دنیا کی فکر ہے کس کو ہماری آخرت کی فکر ہے جو امت کی نجات کا سوچے وہی پیغمبر کا جانشین ہے صلوات بر محمد و آل محمد تو آپ اور اسی بنیاد پر حضرت نے فرمایا بھی کہ انا وعلیون ابوا هذه الامه ہم اور علی اس امت کے باپ ہیں تو اب ہماری ذمہ داری تو ہمارے بچوں تک ہے لیکن علی کی ذمہ داری پوری امت کی ہے امام حسن کی ذمہ داری پوری امت کی ہے امام حسین علیہ السلام کی ذمہ داری پوری امت کی ہے اور یہی وجہ ہے کہ اس دن پرسوں یا نرسوں نقل کیا گیا کہ آپ پورے اہل بیت کی تاریخ اٹھا کے پڑھیے انہوں نے صبر گالی کھا کے ہم کو جنت میں پہنچانے کا جذبہ ان کے پاس ہے سب برداشت کرتے ہیں یہ مگر ہم دیدار ہو جائیں ہم مذہبی ہو جائیں اور اس کا اجر اتنا بڑا ہے ایک صلوات پڑھیے ایک قصہ سناتا ہوں میں آپ کو کہ دوسروں کو نجات دلانا کتنی اہم بات ہے اس دن وہ ایک واقعہ نقل کیا گیا تھا نابینا کا کہ سب کچھ دعا عبادت نماز ہے آپ کو اس کا ثواب بھی مل رہا ہے فرشتے کھانا کھلا رہے ہیں لیکن دوسروں کی نجات کی فکر نہیں ہے تو پھر
आपको दुनिया में तो मिल जाएगा मगर जन्नत के हकदार आप नहीं है। आज उसी का बिल्कुल गुनाहों में अट्या हुआ, सलावात दर मोहम्मद व आले मोहम्मद, गुनाहों में अटा हुआ इंसान, लेकिन वो सब उसका माफ हो सकता है अगर तुम्हारे अंदर दूसरे को गुनाह से बचाने का जज्बा है। एक दास्तान है, देखिए शैतान जो है उसके हरबे बड़े मुख्तलिफ हैं, बड़े मुख्तलिफ हैं। हम आप समझ नहीं सकते कि शैतान किस रास्ते से दाखिल होके हमको बहकाएगा, और इसीलिए ताकीद की गई है कि कसरत से आदमी को पढ़ना चाहिए आऊज़ु बिल्लाह मिन शैतान रजीम, आऊज़ु बिल्लाह मिन, कब बहका दे हमको कोई। एक जनाबे शेख मुर्तुजा ये अंसारी रिज़वानुल्लाह अलैह बुजुर्ग फुकहा में हैं, इनके शागिर्द एक दिन आते हैं कहने लगे हुजूर मैंने बड़ा अजीब ख्वाब देखा है। क्या? कहा मैंने ख्वाब देखा है कि शैतान जो है बड़े बड़े रस्से लिए हुए है और वो बड़े गुस्से में है। हमने कहा साहब क्यों भाई गुस्सा तुमको क्यों है, ताव क्यों आ रहा है? कहने लगा कि तुम्हारे उस्ताद मुर्तुजा के गले में मैंने 7 रस्से डाले और वो 7 तोड़ के निकल गया। और फरमा रहे हैं आप 7 रस्से डाले और वो 7 रस्से तोड़ के निकल गया। तो हमने पूछा शैतान से क्या ये रस्से डाल के कहां रस्ते से खींचता हूं अपनी तरफ? तो इस शागिर्द ने कहा तो साहब हवा वाला रास्ता दिखलाओ। तो उसने कहा यार तुम लोग इतने बड़े थोड़ी हो, तुम लोग तो एक इशारे में आओगे, तुमको रस्ते की जरूरत नहीं है। उसने जाकर के शेख मुर्तुजा से नकल कर दिया। शेख मुर्तुजा अंसारी रिजवानुल्लाह अलैह ऐसी अजीम शख्सियत थी। आप सोच रहे एक बंदा खुदा जाने लगा हज पर, सुन लीजिए बात आ गई तो उसको ज्यादा सुनते चलिए कि हमारे बुजुर्ग हमारे ये उलमा वाकई इनकी खिदमात क्या है और इन्होंने किस तरीके से सीरत अमीरुल मोमिनीन पर वाकयान अमल किया। एक बंदा खुदा अल्लाह वाला मर्जे तकलीद है, वो इनकी बारगाह में आया और उसे एक माकूल रकम दी। कहने लगे आपके पास मकान नहीं हुजूर, इससे अपना आप मकान बना लीजिएगा और ये खुम्स वगैरह नहीं है, सहमे इमाम नहीं है, मैं अपनी जेब से आपको दे रहा हूं कि आप मर्जे तकलीद है, आप नायब इमाम है, अपना घर बना लीजिए। उनका ठीक, वो पैसे दे के चला गया। हज वज करके पलटा 2-4 महीने के बाद, फिर तो शौक होगा ना आदमी को कि हमने दिया है तो जनाब ने मकान बनवाया नहीं बनवाया, तो अब वो बेचारा हिम्मत भी नहीं पड़ रही है कहने की और ये भी बहरहाल दबे लफ्जों में। तो वो सरकार मकान तैयार हो गया, कहा चलो आओ आओ दिखलाता हूं मैं तुमको। वो लेके आए साहब एक बेहतरीन आलीशान मस्जिद। कहे ये क्या है? कहे मकान तुमने बनाने को कहा था ना, मकान बना दिया मैंने, ये थोड़ी तुमने कहा था कि दुनिया में मकान बना लीजिए। और दुनिया वाला मकान बनाते 10 साल रहते, 20 साल रहते, 50 साल रहते, छोड़ के चले जाते, फिर लड़के हमारे उस पर कब्जा कर लेते। ये जो बना के जा रहे हैं तो ये कयामत में हमेशा के लिए हमको मकान मिल जाएगा, तुमको भी ज्यादा सवाब मिलेगा। ऐसा अल्लाह का बंदा कि जिसको आदमी पर्सनल दे रहा है कि आप अपने ऊपर खर्च कीजिए, और वो आदमी ऐसा जाहिद कि अपने ऊपर नहीं बल्कि मस्जिद बना दी। तो उसने साहब मैंने शैतान को ख्वाब में देखा है कि वो बहुत गुस्से में है आपसे, और कहने लगा साहब शेख मुर्तुजा ने 7 रस्ते मेरे तोड़ दिए। शेख मुर्तुजा ने फरमाया कि तुम्हारा ख्वाब बिल्कुल दुरुस्त है, पक्का सही है। क्या मतलब? तो उन्होंने फरमाया कल, अब ये शायद उनकी जवानी के जमाने का हो, मरजैयत से पहले का हो, आदमी ऐसे ही थोड़ी बनता है मरजा, सलावात दर मोहम्मद वाल, अरे पता नहीं याद आ गया, सुन लीजिए जाएगा। वाकई जो उलमा थे हमारे ना कैसा अमीर। एक दिन मौलाए कायनात, सुनिए आप, मौलाए कायनात जा रहे थे जो है वो किसी कस्ताब के बाजार से, कस्ताब की दुकान रास्ते में पड़ गई, उस कस्ताब ने मौला को रोक लिया अमीरुल मोमिनीन को, बहुत बढ़िया गोश्त है, बहुत बेहतरीन जो है वो दुम्बा था मसलन, बहुत बेहतरीन बकरा था, मौला ने ये गोश्त बहुत बेहतरीन गोश्त। मौला ने कहा यार मेरे पास पैसा नहीं है। कोई मसला नहीं है, आप उधार ले लीजिए, मैं सब्र करूंगा, जब होगा तब दे दीजिएगा। कह तो तुम क्यों सब्र करोगे, मैं अपने पेट से ना कहूं कि सब्र कर ले, जब होगा तब खरीद लेगा। ये मौला की सीरत है,
कि वो आदमी कह रहा ले लीजिए बेहतरीन गोश्त है, मैं रुक जाऊंगा, जब होगा तब दीजिएगा। अमीरुल मोमिनीन ने क्या फरमाया कि मैं अपने पेट से कह दूंगा कि सब्र कर लो, जब पैसा हो जाएगा तब खरीद लें। आप देखिए उलमा में ये सीरत, इन्होंने अपने जो है रूम पार्टनर से या दोस्त से किसी को पैसा दिया, उस जमाने में पैसा ही कहां, बड़ी बेचारों ने गुर्बत में इन लोगों ने बुजुर्गों ने गुजारी है कि जाओ यार दो रोटी ले आओ खाया जाए। वो गए साहब, रोटी के साथ हलवा भी ले आए। ये तालिबे इल्म के जमाने की बात है, क्या ले आए, हलवा भी ले आए। शेख मुर्तजा ने कहा भैया पैसा तो मैंने रोटी का दिया था सिर्फ, ये हलवा कहां से लाए, कल उधार ले लिया कि दे देंगे बाद में। कहा तो गारंटी है तुम्हारी कि जिंदा रहोगे कर्ज अदा करते वक्त, हमको तो नहीं है कि ये हलवा आज हम खा लें उसके बाद अदा कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, आप लाए हैं आप झेलिए इसको। वो साहब जहां तक हलवा लगा तो ती रोटी छोड़ के बकिया खाली रोटी खा लिया। एक जमाना गुजर गया, इनका दोस्त जब ये मर्जा हो गए तो इनका दोस्त मिला करके नजफ में, कहने लगा यार हम तुम दोनों साथ पढ़ते थे, तुम इस मंजिल पे कैसे पहुंच गए। कहा इसलिए कि तुमने उधार का हलवा खा लिया, मैंने नहीं खाया। सलावत दर मोहम्मद व आले मोहम्मद। ऐसी शख्सियत जो जवानी में ऐसी रही हो वो कितने मुत्तकी होंगे, कितने परहेजगार होंगे। तो शागिर्द ने कहा कि साहब मैंने जो है वो ख्वाब देखा कि वो शैतान आपसे बहुत अच्छा। और एक बात और नोट कर लीजिए, जितना ज्यादा आप दीदार होते जाएंगे उतना ज्यादा शैतान अपनी कोशिशें आप पर बढ़ाता जाएगा बहकाने की। ये नहीं कि हम बड़े मोमिन हैं तो शैतान चुप हो जाएगा। शराबी के पास कम जाएगा, वो शराब खाने में नहीं जाएगा, वो मस्जिद में आएगा। शराब खाने वाला तो काम हो ही रहा है हमारा, हम बिलावजह वहां जाकर के टाइम बर्बाद करें। तो जितना हम मोमिन होते जाएंगे उतना शैतान हमको बहकाता जाएगा। तुम्हारा ख्वाब सच्चा है, वजह कैसे आपने फरमाया। अब कहते हैं कि कल हमारी बीवी के यहां विलादत होनी थी। सुनिए आप सलावत बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये हम लोग किस्से कहानियां मेंबरों से पढ़ तो देते हैं, लेकिन वाकई अगर थोड़ा सा गैरत हो ना तो शर्म आनी चाहिए हम लोगों को इन चीजों को पढ़ते हुए कि हमारे बुजुर्ग क्या थे और हम कितने नालायक। बीवी क्या मेरे विलादत होनी थी, मेरे पास अपना पर्सनल पैसा बोलिए नहीं था। अब जाहिर सी बात है कोई दाया तो आना है ना, वो आएगी तो उसको कुछ तो नजराना देना होगा जाते वक्त, मेरे पास है नहीं। बीवी तड़प रही है, मेरे पास एक अमानत रखी थी, अमानत भी वैसी जो बाख्तियार हो, हर अमानत ये लोग नहीं छू सकते। फिर एक किस्सा याद आया, बड़ी मुश्किल हमारे साथ ये है, इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह सलावत बर मोहम्मद। सुनिए अमानत की किस्में होती है ना, खुमैनी कहां के रहने वाले थे नहीं मालूम, हां कहां के रहने वाले थे, इंडिया के। मेन इनका जो वतन था वो लखनऊ के पास गांव है किंतूर, फिर इनके बुजुर्ग हिजरत करके गए कश्मीर, कश्मीर से इनके दादा हिजरत करके गए तालीम के लिए नजफ, नजफ से फिर वो एज ए काजी बन के गए खुमैन दादा, फिर वो खुमैन में बस गए तो खुमैनी हो गए। लेकिन जब आदमी दीदार होता है ना तो अब इनके गांव से यानी खुमैन से कुछ लोग मोमिनीन आए, तो अब कुम में भाई अपने इलाके के जनाब हैं, अपने इलाके के आलिम हैं और उभरते हुए आलिम हैं, तो लोग मिलने चले गए। तो जो काफिले के कुछ लोग थे उनका साहब वो कुछ पैसे हमारे पास हैं, हम लोग जा रहे हैं करबला मुअल्ला जियारत के लिए, तो अब रास्ते में इतना पैसा लेके कहां टहलेंगे, फिर आके यहीं कुम से कुछ तबर्रुक वबर्रुक खरीदेंगे, तो आप ऐसा कीजिए हम लोगों का पैसा अमानत के तौर पर रख लीजिए। सुनेंगे आप इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह का, भैया ये काम हम नहीं करते, अमानत वमानत रखने का काम हमारा नहीं है। कहते क्या करें, कहा कर्जा दे दो हमको इस शर्त के साथ, मुझको जहां जरूरत होगी मैं खर्च करूंगा, जब आओगे तो वापस कर दूंगा, कर्ज के तौर पर ले लिया। उन्होंने कहा ठीक है साहब कर्ज ही ले लीजिए आप, वो सब हद दे के चले गए वो सब। इतने में जिस मकान में किराए पर रहते थे मकान मालिक आ गया, कहने लगा साहब या तो खाली कर दीजिए या खरीद लीजिए, इसलिए मुझको जरूरत है मैं बेचने जा रहा हूं, पैसा है नहीं। वो अभी वो लोग पैसे दे के गए थे ना,
देखिए समझदारी, अमानत अमानत होती तो खर्च नहीं कर सकते, कर्ज है कटी का कितना उनका इतना जोड़ा वोड़ा मालूम है सब उतने पैसे हो गए उनका, ये लीजिए मकान खरीद लिया। ऐसा कुछ बॉर्डर पे गड़बड़ हो गई, क्या हुआ, वीजा सही नहीं था, पासपोर्ट गड़बड़ था, क्या हुआ, वो काफिला घुस ही नहीं पाया इराक, वो मालूम हुआ जिसको पलटना था महीने भर के बाद वो हफ्ते भर में वापस आ गए 10 दिन में, क्या हुआ, कल्ले साहब ये सब गड़बड़ था, क्या बताया नहीं जा सके, पैसे दे दीजिए। पैसा कहां से ले आए, हम अगर उस पर भरोसा करें ना वो मदद करता है। अभी वो सोच ही रहे थे कि भाई पैसा तो इनका वापस करना है, कर्ज है तो भाई अगर किसी और से कर्ज वर्ज लेते हैं, तब तक इनके बड़े भाई आ गए, पसंदीदा आ गए, कहने लगे भाई मैं वो गांव गया था और वहां ये तय हुआ कि ये वाली जमीन जो है वो उसका कोई वैल्यू नहीं है, यूज नहीं है, बेच दिया जाए तो वो जमीन बिक गई, तुम्हारा ये इतना 1/3 या 1/4 जो भी चार भाई थे ये तुम्हारा हिस्सा बनता है, वो हम तुम्हारा हिस्सा ले आए हैं, वो हिस्सा के ना मालूम वही रकम है जो इनको अदा करना है। तो हम अगर याद करें तो अल्लाह भी आबरू रखता है। सलावात दर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब आ गई पब्लिक, अब मैं शुरू करता हूं। तो उन्होंने कहा ठीक है तुम्हारा हाथ सच्चा है, रात मेरी बीवी के यहां विलादत होनी थी, मेरे पास अपना पैसा नहीं था, अमानत रखी थी, हो सकता है यह अमानत उसी तरह की रही हो कि जिसमें साहब अमानत ने इख्तियार दिया हो कि ठीक है आपके पास रहे आप खर्च कर सकते हैं, जब मांगोगे दे दीजिएगा, तो अमानत थी। जब ये मेरी तौपती थी मैं बढ़ता था उस थैली से कुछ पैसा बतौर कर्ज ले लूं, इस वक्त मसला हल हो जाए फिर रख दूंगा उसके अंदर, हाथ थैली तक जाता था अंदर से नफ्स पुकारता था मुर्तजा अगर अदा करने से पहले मर गए तो क्या होगा, इस थैली में वापस रखने से पहले मर गए तो क्या होगा। कहने लगे पूरी रात 7 मरतबा मैं उस थैली की तरफ बढ़ाऊं, मुझको अच्छी तरह याद है, और 7 मरतबा अल्लाह का शुक्र है खुदा ने मुझको बचाया, हाथ बढ़ा के पीछे कर लेता था, यही वो तुम्हारा ख्वाब है कि शैतान ने कहा 7 बार मैंने रस्सा डाला इसी गर्दन में अपनी तरफ खींचने के लिए, ये छोड़ा के निकल जाता था। तो असल चीज यह है कि इंसान जितना अल्लाह वाला होता जाएगा, मैं बात जहां से घूम गई थी, जितना दीदार होता जाएगा बहुत मुतमइन्ना अपने तई कि हम तो बड़े नमाजी हैं, हम तो बड़े परहेजगार हैं, हम तो बड़े अल्लाह वाले हैं, हम तो बड़े मुत्तकी हैं, हमारी तो जन्नत पक्की है, का खबरदार जितना दीदार होते जाओ उतना डरते जाओ कि अब शैतान मेरे पीछे लगेगा। तो जो मैं और मैं बात है, शैतान के हरबे अलग अलग हैं, किसी को किसी तरीके से बहकाएगा, किसी को किसी तरीके से बहकाएगा, किसी को किसी तरीके से बहकाएगा, हमारे लिए उसका नुस्खा अलग है, आपके लिए नुस्खा अलग है, आपके लिए नुस्खा अलग है। अब उसमें एक किस्सा मिलता है, इसको तवज्जो सुन लिए आगे बढ़ जाता हूं जल्दी से मैं। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। एक चचा मियां थे, बात कहां से चली, बचाओ अपने को और अपने अहलो अयाल को। मामला सिर्फ अहलो अयाल ही का नहीं, अगर आदमी एक भी मोमिन को गुनाह करने से बचा लेना तो जिंदगी भर की इबादत से बेहतर है, जो मैं आपको जहां ले जा रहा हूं। फिर वो इंसान सोचिए जिसने इस दीन को बचाने के लिए पूरा घर कुर्बान कर दिया हो, उसका मर्तबा क्या होगा। एक चचा मियां थे, बड़े नमाजी, बड़े अल्लाह वाले, बड़े मुत्तकी। शैतान ने उनको बहकाने का प्लान बनाया तो अपने सारे गुर्गों को, उसने चेलों को मीटिंग बुलाई कि भाई ये चचा मियां हैं, इनको बहकाना है, बड़े मोमिन आदमी हैं, इनको कैसे बहकाया जाए। तो एक चेले ने कहा कि सर हमारे जिम्मे कर दीजिए, मैं बहका लूंगा। कहा तुम कैसे बहकाओगे, का माल बन के। कहा ना ये बहुत ऊंचा हो चुका है, माल वाल इसके ऊपर असर नहीं करेगा। और एक बात और रुक, फिर बात एक याद आ गई है, अभी ताजा पड़ा किस्सा हमने, कि एक बात जहन में रखिए, कभी भी नेकी के मामले में सोचिए मत, कर डालिए। अगर सोचा कि कल इंशाल्लाह, शैतान को टाइम मिल जाएगा। ये उम्र साथ जो बर्बाद हुआ है ना, ये सोचने के चक्कर में बर्बाद हुआ है,
صاحب نقل کرتے ہیں کہ ایک آدمی تھا حرم امیر ایمان حسین سلام اللہ علیہ بیٹھے تھے ایسے دو چار دوست, تب تک خبر آئی کہ فضل صاحب کا انتقال ہو گیا, مثلا زید کا. جیسے ہی اس نے سنا کہ انتقال ہو گیا, جو چار ساتھی بیٹھے تھے کہا بھائی آپ لوگ گوا رہیے گا, یہ جس کے انتقال کی خبر آئی ہے نا اس کا اتنا پیسہ میرے اوپر باقی ہے, آپ لوگ گوا رہیے گا. کہ یہاں ہم لوگ گواہ بنانے کا کیا مطلب ہے؟ کہنے لگے یہ میں نے اس کو ادھار دیا, اس سے میں نے ادھار لیا تھا, کوئی نہیں جانتا, اس کے بچے بھی نہیں جانتے, میں جانتا ہوں اور وہ جانتا ہے. مجھے ڈر یہ ہے کہ کہیں شیطان میرے اندر گھس نہ جائے اور وہ یہ سمجھانا نہ شروع کر دے کوئی جانتا تو ہے نہیں چپ رہو. اس لیے میں نے فوراً قبل اس کے کہ شیطان میرے اندر گھسے اور مجھ کو بہکانا شروع کرے آپ لوگوں کو گواہ بنا لیا کہ بھیا میں ان مرحوم کا قرض دار ہوں, آپ لوگ گواہ رہیے گا تاکہ اگر شیطان بہکائے تو چار لوگ موجود ہوں آپ کے ڈر سے میں ادا کر دوں. یہ ذہن میں رہے کہ کبھی بھی شیطان گھس سکتا ہے, ورغلا سکتا ہے, بہکا سکتا ہے. لہذا اللہ کی بارگاہ میں فریاد کرتے رہا, خدا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, خدا ہم سب کو شیطانی وسوسوں سے محفوظ فرما. نہایت مومن آدمی کب برباد ہو جائے پتا نہیں ہے. بہکانا ہے کیا کرو؟ سر ہمارے ذمے کر دیجئے. کیسے؟ اپنا پلان لائیے. اس نے پلان پیش کیا, پیسہ, مال, جائیداد, بلڈنگ, کہ یہ بہت اونچا ہو چکا ہے, اب اس کی صحت پر اثر نہیں پڑے گا پیسے ویسے کا. دوسرا آیا, اس نے کہا سر ہم کو آپ ذمہ, کہا تم کیا کرو گے؟ کہا عورت بن کے بہکاؤں گا. کہا یہ اتنا بلند ہو چکا کہ عورتیں بھی اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہو سکتی. میٹنگ چلتی رہی, ہے کوئی اور کسی کے پاس کوئی بڑھیا پلان بولو؟ ایک نے کہا کہ آپ کہیے تو میں بہکا دوں گا چچا کو. اس نے کہا بتاؤ تم کیسے بہکاؤ گے؟ اب تو کرسی خالی نہیں ہے, یہاں آ جائیے. صلوات بر محمد وال محمد. والے نے اپنا پلان پیش کیا, سر ہم بہکا لیں گے, بتائیے آپ کی کیا پلاننگ ہے؟ اس میں ریجیکٹ ہو گیا نا مال والا, عورت بن کے بہکانے کے جس نے پلان پیش کیا وہ بھی ریجیکٹ ہو گیا. اب یہ آیا کہا ہم بہکا لیں گے. کہا تم بتاؤ تمہارا پلان کیا ہے؟ کہا ویسے ہی بن کے, مومن ہے نا, مومن بن کے بہکاؤں گا, نمازی ہے, نمازی بن کے بہکاؤں گا. اب کہیے تو اپنی جیب سے جوڑ دے کچھ, ہے مولانا ہے نا, مولانا بن کے بہکاؤں گا, پگڑی لگاتے ہیں پگڑی لگا کے بہکاؤں گا. ایک بات بتائیں آپ کو پہلے, ہاں یہ بھی, واٹس ڈیفینیشن آف جن؟ شیطان بیسیکلی جن ہے نا. واٹس ڈفرنس بٹوین جن اینڈ فرشتہ؟ اسی لیے کہہ رہے ہیں متوجہ ہو جاؤ, باتیں نہ کرو. جن اور فرشتے میں کیا فرق ہے؟ جن کی جو ڈیفینیشن بیان کی گئی ہے, یتشکل باشکال مختلف حتی الکلب والخنزیر. جن کو یہ قدرت حاصل ہے کہ وہ جو چاہے روپ دھار لے, جو چاہے شکل اختیار کر لے, وہ کتا بھی بن سکتا ہے, سور بھی بن سکتا ہے. فرشتے کی بھی ڈیفینیشن یہی ہے ایک فرق کے ساتھ, یہ تشکل و بے اشکال مختلف سوائے کلب والخنزیر. فرشتہ بھی جو چاہے شکل اختیار کر سکتا ہے سوائے کتے کے اور سور کے. تو جن کو یہ خصوصیت حاصل ہے نا کہ جو شکل چاہے اختیار کر سکتا ہے. اس نے کہا صاحب ہم کو آپ جو ہے وہ ڈیوٹی دیجئے, میں چچا کو بہکاؤں گا. کیسے؟ کا جیسے وہ ہیں, مولانا ہے مولانا بن کر کے, ہے نوازی ہے نوازی بن کر کے. اب صاحب چچا بیچارے مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے یہ بات میں نے دن میں بھی کہی, دن میں بھی کہی, کثرت نماز ہنر نہیں ہے, کثرت عبادت ہنر نہیں ہے,
وہ اخلاص مین چیز ہے، بنیاد ہے. سناؤں آپ کو، سنا دوں؟ ڈر لگتا ہے کہیں لمبی نہ ہو جائے. بھائی صبح والے میں اتنا ٹینشن، حالانکہ وہ بھی پڑھتے ہیں 50-55 منٹ، مگر اس میں ٹینشن نہیں ہے کہ 10 منٹ بڑھ گئے کوئی بات نہیں، اس میں ٹینشن رہتا ہے. صلوات محمد و آل محمد. آپ نے نام سنا ہوگا مرحوم ہے، لو گڑبڑ کر گیا، مس ہو گیا، یعنی ابھی تک ذہن میں تھی بات، اب شک میں پڑ گیا کہ یہ شیخ جعفر سوستری کا قصہ یا شیخ جعفر کاشف الغطا کا. اب یہ مسنگ مجھ سے ابھی ہو گئی، حالانکہ پڑھا آج تازہ واقعہ. بہرحال شیخ جعفر سوستری غالباً، تو قصہ ہے کہ صاحب عراق میں قحط پڑا. سنیے آپ، خدا کس چیز کا، اہل بیت کس چیز کے خریدار ہیں؟ قحط پڑا. شیخ جعفر کہتے ہیں کہ اب چاہے کاشف الغطا ہو چاہے سوستری ہو، شیخ جعفر رضوان اللہ علیہ پر بزرگ علماء میں آگے زری پکڑ کے میں نے امیر المومنین کی فریاد شروع کی، مولا یہ سب مومنین تلف ہو رہے ہیں، قحط زبردست ہے، آپ کیجئے مولا. کہاں غنودگی آ گئی روتے روتے فریاد کرتے کرتے، خواب میں دیکھا امیر المومنین کو. شیخ جعفر جن کا نام لے رہا ہوں، اگر جو ہے وہ سوستری ہے تو معمولی چیز نہیں ہے، کاشف الغطا بھی ہے تو معمولی چیز نہیں ہے. لیکن ان سے کیا کہا گیا معلوم ہے؟ کہ ٹھیک ہے، فلاں جگہ راستے میں ایک چائے والا ہے، اس سے کہو وہ دعا کر دے، قبول ہو جائے گی. غور فرما رہے ہیں آپ؟ سن رہے ہیں آپ؟ کس بات کا گھمنڈ ہے مولوی صاحب آپ کو؟ مجلس بہت زبردست پڑھتے ہیں آپ، دل کتنا پاک ہے. شیخ جعفر سے یہ بات کہی جا رہی ہے، یاد رہا تو آج دیکھ کے کل فائنل کر دوں گا کاشف الغطا یا سوستری. جا کے وہاں اس راستے پر جو ڈھابا ہے چائے والے کا، اس سے کہو وہ دعا کر دے، اللہ قبول کر لے گا. شیخ جعفر کہنے لگے، میری آنکھ سے بیدار ہوا، میں نے کہا یار چلو. گئے جا ڈھونڈتے ڈھانٹتے اس کی دکان پہ پہنچ گئے اور وہیں رک گئے، اصل بات کہی نہیں. میں نے کہا پہلے ایک دن جو ہے 24 گھنٹہ رہ کے دیکھو یہ ہے کیا چیز، کرتا کیا ہے، کہ جس کے لیے امیر المومنین نے کہا کہ وہ چائے والے سے کہو، کہوا چی سے کہو. اب کہوا چی ترجمہ میں کیا کرتا مولانا بتائیے آپ؟ یہی نا، صلوات بر محمد وا. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کو واچ کرنا شروع کیا، نماز کا ٹائم آیا نماز پڑھ لی، نہ کوئی بہت زیادہ دعا نہ یہ نہ وہ، آرام سے سو رہا ہے، نہ نماز شب نہ کچھ، مستحبات کوئی واجب واجب ادا کر رہا ہے، اور پھر اپنی دکان پہ لگ گیا وہ چائے بنا رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ واجب پابندی سے ادا کر رہا ہے. جب میں نے مجھے کوئی خاص عمل تو نہیں ہے اس کا، جو عام پبلک کرتی ہے بھی دیہاتی آدمی سب کرتے ہیں، واجب تو آدمی کرتا ہی ہے نا، یہ کیا خاص بات اس کے اندر ہے کہ مولا نے مجھ سے کہا اس سے کہو دعا کرے. کہنے لگے صاحب جب میں نے دیکھ لیا کوئی ہائے کوئی اندر کی بات جو یوں نہیں دکھ رہی ہے، تو میں نے کہا بھیا مجھ کو پہچانتے ہو میں کون ہوں؟ فرمائیے. کہا میں ارے آپ حضور. چپ رہو یار، مین مقصد پہ آتا ہوں. قحط پڑا ہوا ہے معلوم ہے؟ ہاں. کہا میں نے مولا سے فریاد کی، مولا کو میں نے خواب میں دیکھا ہے، مولا نے تمہارے پاس بھیجا ہے کہ تم دعا کرو قبول ہو جائے گی. تو وہ تو ہم دعا کرو ابھی تم، مگر تم یار یہ بتاؤ تمہارے اندر، میں کل سے دیکھ رہا ہوں کوئی بہت نماز دعا کے آدمی تو نہیں ہو تم، مستحبات کے واجب واجب کر رہے، کیا خاص بات تمہارے اندر ہے؟ کہنے لگا صاحب یہ آج جو دیکھ رہے ہیں میں دکان والا، میں ایسے ہی چائے کی دکان پر نوکری کرتا تھا، لکا تھا نا گلاس لانا دھلنا یہ وہ. کہنے لگا اماں ہماری بڑی خواہش تھی ان کی کہ بچے کی شادی ہو جائے، تو اب وہ صاحب دھیرے دھیرے جو استاد سے ملتا تھا 10 روپے 20 روپے بیچاری اماں جمع کرتی رہی جمع کر، یہاں تک کہ میں بھی جوان ہو گیا، رشتہ مل گیا، شادی ہو گئی. شادی کے بعد جب دلہن گھر آئی، بیوی سے ملا،
तो उसने कहा भाई पहले एक बात सुन लो। अब मिंबर पर बड़ा लिहाज करके समझे आप, कह मतलब ये कि मैं दोषीजा नहीं हूं। अब और क्या वजाहत करूं, इतना तो लफ्ज तो है फारसी का मगर समझ गए होंगे, कुआरी नहीं हूं, छोड़िए। और यही नहीं, मैं प्रेग्नेंट हूं, तो अब शादी तो ही नहीं ना, हराम से है ना, तुम चाहो तलाक दे दो, तुम चाहो मार डालो, तो ये गुनाह हमसे हो गया है। मैंने सुन लिया, गौर किया क्या होना चाहिए, चुप रहा। मैंने कहा देखो वो गुनाह तुम्हारा है, तुम जानो, तुम्हारा अल्लाह जाने, उससे मुझसे मतलब नहीं है। एक वादा मैं कर सकता हूं कि जैसे अब तक कोई नहीं जानता था, मौत आ जाएगी कोई नहीं जानेगा। सुबह नॉर्मल जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। वो औरत आज भी मेरे साथ मेरी बीवी की तरह है, लेकिन किसी को खबर नहीं कि क्या चक्कर था। शेख ने फरमाया यही किसी मोमिन की आबरू बचाना हजार नमाज से अफजल है। सलावत और मोहम्मद भाई, ये मसला हमारे यहां थोड़ा मैटर खराब हो जाए, दस मिनट सही लगता पूरे खानदान को ये खबर फैलने में। बाबा उसने जुर्म किया, उसने गुनाह किया, सजा देने वाला वो है, हम कौन है किसी को बेइज्जत करने वाले, हम कौन है किसी को बेआबरू करने वाले। मेन चीज ये है, तो कसरत नमाज हुनर नहीं है। एक मोमिन की आबरू तुमने किस तरह बचाई, क्या मोमिन मासूम होता, गुनाह नहीं होता, उसने गुनाह किया वो जाने, उसका खुदा जाने। कुरान भी कहता है खबरदार जब तक चार आदमी ना देखें, है ना, वल्लज़ीन, वो क्या आया है किसी को याद है, यरमून अल-मुहसनात ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم 80 جلد। वो लोग जो औरतों पर इल्जाम लगाते हैं, चार गवाह नहीं ला पाते, 80 कोड़ा मारो उनको, आंख से देखा है नहीं बोल सकते आप जब तक चार लोग ना हो। पता नहीं क्या चक्कर है, कहां चले थे कहां चले आए। तो बहरहाल कब आदमी खुदा को उसकी कौन सी अदा पसंद आ जाए नहीं मालूम है। बहरहाल वो शेख जाफर फरमाते हैं उसने दुआ की और अभी हाथ उठाई था कि बादल आया, बारिश ही, बहस उससे नहीं है, हम जा रहे हैं वहां। तो शैतान के हरबे मुख्तलिफ हैं, कैसे बहकाओगे तुम, कजार हमको आप बताइए, हम इसी के जैसा बन के बहका लेंगे। तो बात यह थी कि जिन की क्या खसूसियत है, वो जो चाहे शक्ल इख्तियार कर सकता है, इंसानी शक्लें भी आ सकता है। पता नहीं ये जो सामने हमारे बैठे, क्या नाम है तुम्हारा, नूरुल अब्बास, ये वाकई आदमी है कि जिन है, क्या पता कोई जिन जिन हो, आदमी शक्ल में आके बैठ गया कुछ नहीं वाले। तो वो साहब आदमी की शक्ल इख्तियार करके आ गया, चचा मस्जिद में नमाज पढ़ रहे थे। तो जाहिर सी बात है कि जो आदमी नमाज पढ़ेगा उसका वजू टूटेगा, थकान होगी। कभी शब कद्र में जो है वो छह दिन की नमाज पढ़ी है 100 रकत, है तीन दिन होते इख्तिलाफ हो जाता है। मौलाना ने पूछ लिया क्या भाई एक दिन की और, आधे लोग कहते हाँ हाँ आधे एक दिन और बोलता, कुछ लोग कहते अरे मौलाना रुकिए वजू करना है, होता नहीं होता ये। ये बेचारे जो चचा है ये बीच बीच में जो है कमर सीधी करते हैं, लेटते हैं, वजू करते हैं, खाना खाने जाते हैं, अच्छा उसको तो नमाज पढ़ना नहीं है, ये नमाज ये नमाज ये नमाज ये नमाज। कुछ देर तक तो चचा अपने में रहे, कहने लगे यार ये कल से नमाज पढ़े जा रहा है, इसका ना वजू टूट रहा है, ना नींद आ रही है, लूग आ रही है, ये चक्कर क्या है। चचा रुक गए, पहला काम तो हो गया शैतान का, चचा की नमाज रुक गई। अब ये इसके चक्कर में है कि ये नमाज खत्म हो तो इसको पूछे भाई ये कहां से जज्बा तुम्हारे अंदर इबादत का आया। जैसे ही उसने कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह, भाई साहब अल्लाह। देखिए कभी आप लोग गांव के तो है नहीं, ज्यादा समझ नहीं सकते हैं, तो वो चीजें जो होती हैं लोहे के जो औजार होते हैं जिससे वो काटा जाता है चारा वगैरह, तो वो कभी कभी कुंद हो जाता है, तो उसको तेज करवाने के लिए जाना पड़ता है लोहार के यहां। वो उसको पीटता है, लेकिन यूं नहीं पीटता, पहले वो भट्टी में डालता है, जब खूब सुर्ख हो जाता है तब उस पर हथौड़े मारता है, तब असर होता है। तो वही हाल आदमी, जब तक तप नहीं जाएंगे तब तक मजा आएगा नहीं। शैतान ने कहा तपाओ इनको, खूब लाल हो जाए तब बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, भाई साहब
अल्लाह, जब खूब तपा लिया, क्या यार डिस्टर्ब करते हो, नमाज नहीं पढ़, बोलिए क्या बात है। कहने साहब नमाज तो हम भी पढ़ रहे हैं मगर हम थक जाते हैं, हमारा वजू टूटता है, हमें भूख लगती, आपको हम माशाल्लाह देख रहे हैं कि आप नमाज पर नमाज पढ़े जा रहे हैं, आप ना थकते हैं ना कुछ होता है, ये आपके अंदर जज्बा कहां से आई, ये हिम्मत कहां से आई। शैतान ने कहा कि एक बात बताओ, तुमने कभी गुनाह किया है? आप सुन लीजिए वाद, इस पूरे मजमे में अपने को मिला के पूछ रहा हूं, कोई है जो ये दावा कर सके मुझसे आज तक गुनाह नहीं हुआ? उठा दे हाथ कोई, नहीं उठा सकता ना। तो वो बूढ़ा हम सबसे अफजल था कि नहीं था? और शैतान उसके पीछे लग गया, कभी गुनाह किया था आपने? कहा अल्हम्दुलिल्लाह अपनी दानिश में ना। कहो मरस पकड़ में आ गया, बिल्कुल पकड़ में आ गया। क्या कल लगे मियां, जब आपने गुनाह ही नहीं किया है तो जहन्नम का डर ही नहीं है आपको, और जब जहन्नम का डर नहीं है तो इबादत में दिल कहां से लगेगा? हमसे पूछो, हमसे गुनाह हो गया है, हर वक्त डर लगा रहता है कि नहीं माफ किया खुदा ने तो क्या होगा, गिड़गिड़ाता हूं रोता हूं, वो एक गुनाह जो है ना मुझको मुस्तकिल इबादत पर रोके हुए। ऐसा सा भूमिका बनाई उसने कि चचा आ गए बहकावे में। कहले यार बात तो तुम्हारी समझ में आती है, हमने तो कोई गुनाह नहीं किया है, हम क्या करें? कबूल आसान है, एक छोटा सा गुनाह कर लो कोई, फिर देखो कैसा इबादत में दिल लगता है। कहले ना हमको तो कोई इसका तजुर्बा है नहीं, आप ही बताइए कोई सस्ता बढ़िया चीप एंड बेस्ट। उसने जगह बता दी, फला जगह चले जाइए आप। अब मेंबर से और क्या वजाहत करें, जो गुनाहों का मरकज है वहां चले जाइए, गुनाह कर लीजिए आप, फिर देखिए कैसा दिल लगता है नमाज में। ये चचा वहां अड्डे पर पहुंच गए, वहां तो किसी के जहन में नहीं है कि ये इतना मशहूर आबिद ये माजल्लाह अस्तगफरुल्लाह इस गुनाह के लिए आएगा। हड़बड़ मच गई, सब समझी साहब तबलीग करने आए हैं, समझाने आए हैं। तो वो जो उनकी सरदार थी ना लेडी, वो बहरहाल हिम्मत करके जी फरमाइए चचा आप, कभी क्या फरमाना, क्या जैसे सब आते हैं, क्या मतलब आप इस गुनाह के लिए आए हैं? कहा इस उम्र में इतने दिन इबादत के बाद, इतनी शोहरत के बाद, ये कहां से आपके दिमाग में आ गया चचा? कहा इबादत में दिल नहीं लगता इसलिए गुनाह करने आया हूं। क्या ये किसने आपके दिमाग में डाल दिया गुनाह कीजिएगा तो इबादत में दिल लगेगा? कहा मस्जिद में एक बुजुर्ग थे, बड़े मोमिन आदमी, मुस्तकिल इबादत कर रहे हैं, उन्होंने समझाया है हमको। ये भी अल्लाह जिसको चाहे शनाख्त दे दे, शैतान के बगल में पर नमाज पढ़ के चले आए, नहीं पहचान पाए, और वो गुनाहों के मरकज में रह के सुन के पहचान गई कि वो शैतान है। कहने लगे चचा कैसी बात करते हो, वो मोमिन नहीं था तो वो शैतान है। अरे इतनी नमाज रोजा। कह चचा एक कानून सुन लीजिए आप, अब आप तो बुजुर्ग हैं, आपसे क्या, जो भी किसी को गुनाह का मशवरा दे वो मोमिन नहीं हो सकता। मोटी सी बात है कि मोमिन किसी को गुनाह की राय नहीं दे सकता। हम ये नहीं कहते कि आप स्कूल में दोस्ती मत कीजिए, दोस्ती कीजिए, लेकिन अगर पहचानना हो कि ये दोस्त हमारा इंसान है कि शैतान, कैसे पहचानोगे? अगर दोस्त ने ये राय दे दी कि चलो ये काम कर लिया जाए और वो गुनाह है, समझ जाओ ये दोस्त हमारा नहीं है, ये शैतान है जो इसके अंदर घुस चुका है, वो शैतान है। कोई इतना मोमिन आदमी नमाज रोता गुनाह का मशवरा दे रहा था। चलिए नहीं समझ में आता आपको, क्या समझाया हमने आपको कि गुनाह कर लीजिए, खौफ खुदा होगा, जन्नत वो दिल लगेगा। नंबर एक, कोई गारंटी है आपके पास कि गुनाह के बाद आप जो है वो तौबा और इबादत के लिए जिंदा रहेंगे? बता दीजिए। अगर गुनाह के दौरान मर गए तो हाँ, ये तो हम सोचा ही नहीं था, कहा चलिए छोड़िए गुनाह कर लिया आपने, कोई गारंटी है कि तौफीक मिल जाए आपको तौबा की? न तौफीक मिली तो चस्का लग गया गुनाह का, तो एक के बाद दूसरा भी, अब तो एक हो ही गया, दो और सही, जो खुदा एक माफ करेगा वो तीन माफ करेगा, लगते चले गए तो
कहा ये भी सही है, कहा चलिए मान लिया। इस गुनाह के बाद आपने दूसरा गुनाह नहीं किया, आपको तौबा की तौफीक मिल गई, तौबा कर ली। कोई अल्लाह मियां से स्टैंप लिखवा के लाए हैं यार कि वो माफ जरूर करेगा, वो मजबूर है माफ करने पर, आप जानबूझ से गुनाह करने आए हैं ना। कुरान कहता है जो बेचारे जहालत की बुनियाद पर नाफरमानी करते उनकी माफी है, आप तो जानबूझ के आए करने के लिए, नहीं माफ किया उसने तो। कहा ये भी सही है, कहा चलिए आप जिंदा रह गए, दूसरा गुनाह नहीं किया आपने, आपको तौफीक तौबा मिल गई, अल्लाह ने आपकी तौबा कबूल भी कर ली। आखिरी सवाल का जवाब दे दीजिएगा, क्या का क्या का नया कपड़ा जिसमें कोई दाग न लगा हो वो बेहतर है, या दाग लग गया हो सो काट के रफू किया गया हो पैवंद के साथ वो बेहतर है, कहो जो बेदाग हो। कहो तो क्यों दाग लगाना चाहते थे चा? दूसरी पहचान बताऊं आपको, वापस जाइए मस्जिद, आप उसको वहां नहीं पाइएगा आप। कहा क्यों? कहा शैतान की दूसरी पहचान यह है, राज खुलने के बाद दिखाई नहीं देता। सलावात दर मोहम्मद वाले मोहम्मद। शैतान सवार हो गया, गुनाह के लिए चले गए, वो औरत पूरी जिंदगी उसकी गुनाहों में कटी ना, इधर उसने चचा को गुनाह से बचा के वापस किया, उधर खुदा ने मलकुल मौत को हुक्म दिया इस औरत की रूह कब्ज करो, अब ये गुनाह न करने पाए, इंतकाल हो गया। उस जमाने के जो पैगंबर थे जाहिर शायद हजरत मूसा सलामुल्लाह अलैह, इसलिए कि आज जो पहले पढ़ा था उसमें मूसा का जिक्र था, आज जो पढ़ा था उसमें जनाब मूसा का जिक्र नहीं था, यकी अज अंबिया तो शायद मूसा अलैहि सलाम, उस जमाने के पैगंबर हजरत मूसा या जो भी नबी थे उन पर वही नाजिल हुई, एक मेरी कनीज इस दुनिया से रुखसत हुई है, आप जाइए अपने नबी को खुदा ने भेजा, सुन रहे हैं आप जाइए उसके दफन और कफन में शरीक होइए, आप उसका इंतजाम कीजिए। मशहूर औरत थी, हजरत मूसा कहने लगे खुदा पब्लिक क्या कहेगी, कि मूसा से इस औरत से क्या लेना देना साहब, आगे आगे इसके कफन दफन में शरीक हैं, पालने वाले पब्लिक को मैं क्या जवाब दूंगा। आवाज कुदरत आई, मूसा इसने मेरे ऐसे बंदे को गुनाह से बचाया है जिसने जिंदगी में कभी गुनाह नहीं किया था, उस एक नेकी की बिना पर मैं इसके सारे गुनाह माफ कर रहा हूं। इंसाफ से बताइए, एक गुनाहों में अटी हुई औरत एक आम आदमी को एक गुनाह से बचा ले वो तो बहिश्ती हो सकती है। या अय्युहल्लज़ीन आमनू कू अन्फुसकुम वअहलीकुम नारा, बचाओ अपने वालों को जहन्नम की आग से। वो हुसैन जो हमको जहन्नम से बचाने के लिए अपना पूरा घर कुर्बान कर दे, तो उनके बात अकेले जन्नत की है। कहा नहीं, अब ये तो इतने बड़े हैं कि ये जिसको कह देंगे वो माफ हो जाएगा। सलावात दर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब समझे आप फलसफा क्या है, कि जो हुसैन पर रोए रोलाए रोने वाले की सूरत बनाए जन्नत उसके ऊपर वाजिब है। क्यों? इसलिए कि सारी कायनात को नजात बख्शने के लिए हुसैन ने भाई कुर्बान किया, बेटा कुर्बान किया, और वो भी बेटा कैसा, वो भी फर्जंद कैसा जिसकी दुनिया में मिसाल नहीं है। कहते हैं चलते थे लगता था रसूलुल्लाह चल रहे हैं, बोलते थे लगता था रसूलुल्लाह बोल रहे हैं, खलकन व खुलकन व मंतकन, बोलते भी थे तो लगता था रसूलुल्लाह बोल रहे हैं। आशूर का दिन आ गया, वो बेटा आ गया, बाबा मैं भी जाना चाहता हूं। इमाम हुसैन ने बजाय इसके कि अकबर की तरफ रुख करते सारे शहीदों को इमाम हुसैन ने कहा जाओ खुदा हाफिज, लेकिन अकबर से नहीं कहा जाओ खुदा हाफिज। आसान काम है जवान औलाद के चेहरे की तरफ निगाह करके आदमी कहे जाओ मर जाओ, तब का आसमान की तरफ रुख किया,
फरमाया اللهم اشهد على هؤلاء القوم, खुदा इस कौम पे तू गवाह रहना। अब वो जा रहा है जो हर एतबार से तेरे रसूल से मुशाबह था। जब कभी मैं नाना की जियारत का मुश्ताक होता था, नजर न इले अपने इस बच्चे को देखता था। अकबर को अंदाजा हो गया बाबा राजी हैं। घोड़े पे सवार हुए, मैदान में आए, लड़ते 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 इमाम का आलम यह है कि इमाम दरे खैमा पर बैठ गए। माँ ने इमाम के चेहरे की तरफ निगाहें गाड़ दी, इसलिए कि पता था कि बाप है, मेरे बच्चे को कुछ होगा हुसैन का चेहरा बदलेगा। अचानक इमाम का चेहरा बदला, लैला तड़पी। खैर तो है, दुआ करो, बड़ा जबरदस्त पहलवान है। दुआ हुई, अकबर वापस पलटे। एक मिसाल देता हूं, हर बात किताब में थोड़ी होती है, हर बात रिवायत में थोड़ी होती है। आपका भाई, आपका भतीजा, आपका बेटा कराटा जानता है, बड़ा माहिर है। रात को 12 बजे 25 लोगों के बीच घिर जाए और 25 को अपनी महारत से जेर करके चला आए बच के, आप बताइए पूरा खानदान वाह वाह करेगा कि नहीं करेगा? पूरी बस्ती वाले वाह वाह। और बाप के दिल से पूछिए कितना खुश होगा, जहां जाएगा, अरे ये उस दिन 25 लोगों में घिर गए थे माशाल्लाह, हर जगह वाह वाह करेगा नहीं करेगा? हक है बाप को ये पूछने का, शाबाश मेरे लाल, तुमने खानदान की आबरू रख ली, बताओ तुम्हें क्या इनाम चाहिए? है या नहीं है? हुसैन का बेटा 100 लोगों को, या बाज रिवायतों में 70, फकत है 70 रजुलन ثم عاد الى الحسين, 70 लोगों को अकबर कत्ल करके पलटे हैं। इंसाफ से बताइए, मौका है कि नहीं कि हुसैन कहे शाबाश मेरे लाल, अली के घराने की आबरू रख ली, बताओ तुम्हें क्या चाहिए इनाम में? हुसैन क्या पूछते? अकबर ने एक ऐसा सवाल कर दिया, आका का कलेजा कबाब हो गया। आए फरमाते हैं बाबा अलातशो कद कतलनी वसकल الحديد اجحدني, बाबा प्यास मारे डाल रही है और उस पर से असलहे की संगीनी। अल्लाहु अकबर। इमाम ने फरमाया बुनैया हाथ लिसान, बेटा अपनी जबान मेरे दहन में दे दो। फौरन अकबर ने खैच ली, बाबा आपकी जबान में तो मुझसे ज्यादा कांटे पड़े हैं। अंगुष्ठरीय मुबारक उतारी, फरमाया बेटा इसे रख लो, जाओ अब नाना हौजे कौसर से तुम्हें सैराब करेंगे। अकबर दोबारा मैदान में आ गए, जंग चल रही है। ए मेरे जवानों, ये जो भी हजारों की फौज है सब शेर और सैराब हैं। हुसैन का जवान भूखा भी है, प्यासा भी है, लेकिन उसके बावजूद इन नौजवानों ने अली अकबर, ये सब मिलकर अकबर का कुछ नहीं बिगाड़ सके। एक हड़कंप है, एक हलचल है, क्या करें, कैसे देर किया जाए इस जवान को? आखिर में तय यह हुआ कि एक शख्स नैजा लेके छुप जाए दरख्त की आड़ में। जब अकबर आगे बढ़े, ताक के सीने का निशाना लेके मार दिया जाए। अकबर ने हमला शुरू किया। देखिए हर बात किताब में नहीं है, अपनी अक्ल से सोचे। एक तरफ घोड़े की रफ्तार खुदा आज की इस मजलिस में जो लोग परवरदिगारा सबके बच्चों को, सबके जवानों को अकबर के तुफैल में सलामत रख। एक तरफ घोड़े की रफ्तार, दूसरी तरफ उसने जो पूरी ताकत से नैजा मारा है, आन के अकबर के सीने पे जो नैजा लगा है, अल्लाहु अकबर कहां तक चुप गया होगा वो आप अंदाजा कर सकते हैं। तारीख ने इतना लिखा, जैसे ही नैजा लगा आवाज दिया बाबा, जज़ाकुम रब्बकुम। अब पे मेरा आखिरी सलाम हो बाबा। बाद बुजुर्गों ने तो इस पर भी गौर किया है कि अकबर ने नहीं कहा सलाम अलैक,
अकबर ने उल्टा जवाब के अंदर अलैका मिन सलाम। आज बुजुर्ग कहते हैं कि शायद ये इशारा हो, बाबा मेरा सलाम ले लो, आने की जरूरत नहीं है मेरे बाबा। अरे मेरे बाबा, जवाब के लाचे पर आना आसान नहीं है। सुना हूं आपको, पांच सात मिनट लेट हो जाएगा क्या, दो दिन बचा है मेरे भाई, सुन लो। जो जिंदा रहेगा अगले साल करेगा, पता नहीं इसमें किसकी आखिरी वजनी से नहीं वाले हुए। या अल्लाह, इन आंसुओं को हम सब की कब्र की रोशनी का जरिया करार दे। इमाम के कानों में आवाज पहुंची, चल तो पड़े, लेकिन बताऊं आपको जो तारीख कहती है, ऐसा शॉक लगा है ना मौला को कि अकबर की आवाज पे चल तो पड़े, मगर कुछ देर तक हजरत की आंखों के सामने धुआं धुआं अंधेरा अंधेरा सा लग रहा, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। आई ना अली, अरे बेटा अली कहां हो, अरे बेटा अली कहां हो। आवाज के सहारे पहुंचे, आवाज के सहारे पहुंचे, सर को जानुओं पे रख लिया, फरमाते हैं मेरे लाल बेटा कहां तकलीफ है। बाबा नैजे की अनी बाबा हुसैन ने खुदा किसी बाप को वो दिल ना दिखला जो मेरे मौला को देखना पड़ा। सर रख दिया जमीन पर, दो जानू होके बैठ गए, आस्तीनों को समेटा, अकबर के सीने के पास हाथ ले गए, कहते या अली, कहके जो नैजे की हनी निकाली, रिवायत कहते खून मिसल फव्वारे के उबलने लगा। जवान की रूह आसानी से नहीं निकलती। अब जो तारीख में मंजर है ना, वो ये है कि अकबर के सीने से खून फव्वारे की तरह उबल रहा है, अकबर जमीन गर्म करबला पर एड़ियां रगड़ रहे हैं। इमाम के लिए जो रिवायत कहती है कि इमाम खड़े हो गए, आसमान की तरफ तकते हैं, मेरी तरफ देखो ज्यादा, अकबर के सीने से खून उबल रहा है, अकबर एड़ियां रगड़ रहे हैं। इमाम के लिए रिवायत कहती है मौला खड़े हो गए, आसमान को तकते हैं, हाथ मलते इस तरह से, हाथ मलते ही जिसको कभी अफसोस कहते हैं ना, हाथ मलते हैं। फरमाते हैं बुनैया अलग दुनिया बाद कल आफा, बुनैया अलग दुनिया बाद कल आफा। ए बेटा, अरे तेरे बाद जिंदा रह के क्या करूंगा, तेरे बाद खुदा ज़रीक़ रहमत करे। मैं जल्दी मजलिस में शेर वेर नहीं पढ़ता, याद आ गया, बनारस में थे आप लोगों ने नाम सुना, अभी चंद बरस हुआ इंतकाल हुआ, मौलाना अहमद हसन साहब क़िबला आलल्लाह मकाम, उन्होंने अपने एक शेर में, बल्कि मैंने कहा हुजूर ये पूरा नवहा मुकम्मल कर दे, कहने नहीं इकलौता शेर रहने दो। वो जो मंजर कशी किए, फरमाते हैं किनारे पाए अकबर एड़ियां रगड़ रहे थे ना, रिवाज मैंने आपको क्या सुना एड़ियां, वो फरमाते किनारे पाए अकबर हट गई है दूर तक मिट्टी। कहती है मक्तल की कि दम निकला है मुश्किल से, इधर हुसैन हाथ मल रहे हैं, बेटा
تیرے بعد زندہ رہ کے کیا کروں گا, تیرے بعد زندگانی دنیا پہ خاک ہے. کہ ایک مرتبہ اکبر نے ہچکی لی, روح نکلی, امام نے اپنے آپ کو اکبر کے سینے پہ گرا دیا. فوضع خده على خده, امام نے اکبر کے رخسارے پر اپنا رخسارا رکھ دیا. اتنا روئے, اتنا روئے اولاد والوں کہ امام کے ریش مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی. سناؤں آپ کو, بس ہو گئی مجلس, رو چکے آپ. آج کے زمانے میں ہاں کسی کا جوان مر جائے, کسی کا بیٹا مر جائے, آدمی ہندو نہیں دیکھتا, مسلمان نہیں دیکھتا, سنی شیعہ نہیں دیکھتا, دور سارے فلا کا بیٹا مر گیا, پہنچتا ہے نہیں پہنچتا, لیکن تمہارا مولا اپنے جوان کے لاشے میں تڑپ رہا ہے. ایک آدمی نہ دکھنا ان کلمہ پڑھنے والوں میں جو حسین کا بازو تان کے اکبر کے کلیجے سے جدا کر دیتا, دو جملے تعزیت کے کہہ دیتا. حسین تڑپتے رہے, حسین بلکتے رہے, لیکن یہی تو نہیں ہے نا, صرف جوان پر رونا ہی تو نہیں, ابھی آگے کام باقی ہے, ابھی اور بھی قربانیاں دینا ہے, لاش بھی خیمے میں لے جانا ہے. یا اللہ سب کے جوانوں کو تجھے حسین کی اس مظلومی کا واسطہ ثابت, سلامت رہے, روئے تڑپے, لیکن جیسے بھی ہوا کلیجے پہ پتھر رکھ کے اکبر کی لاش سے اپنے آپ کو جدا کیا. اب منزل ہے لے جانا ہے. 57 سال کا بھوکا باپ, 57 سال کا پیاسا باپ, 18 سال کا کڑیل جوان, وزن کو تقسیم کے لیے بعض بزرگوں کہنا یہ ہے کہ امام حسین نے اکبر کا ویٹ وزن تقسیم کرنے کے لیے جانتے ہیں کیا ترکیب کی, اکبر کو اٹھایا, یا اکبر کا سر رکھا اپنے کانے پر, کلیجے کو لگایا اپنے کلیجے سے, پیر زمین پر خط دیتا جا رہا, اس طرح وزن کو تقسیم کر کے چلے, کچھ دور چلے کے رکھ دیا. پھر اٹھایا, پھر رکھ دیا. جب کئی بار ہوا تو ایک مرتبہ چڑھ کے خیمے کی طرف روک کر کے آواز دی, اے بنی ہاشم کے بچوں اپنے بھائی کی لاش لے کے. خدا ہماری اس عزا کو قبول فرما, مزید عزا اہل بیت کی توفیق کرامت فرما, تا اللہ ہم سب کو شیطانی وسوسوں سے محفوظ رکھ. خدا ایک مومنہ کا انتقال کل بھی ہوا, بتایا لوگوں نے رات 3 بجے سب کو مرنا ہے, ایک دن ہم لوگ بھی جائیں گے قبر کے کونوں میں اور پھر محتاج ہوں گے کہ دنیا والے کچھ دے دیں. پہلی رات بڑی سخت ہوتی ہے. اب نام آپ کو معلوم ہوگا, ایک بار سورہ حمد اور سورہ توحید کی تلاوت فرما کے اس مومنہ کے لیے جو لوگ بھی آج دفن ہوئے ہوں دنیا میں, محبان حسین, عزاداران حسین, ان کو عیسیٰ علیہ ثواب کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, اياک نعبد و اياک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم,
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله